औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अच्छा, वैसे तो हमें सेंटेंसेस स्टार्ट करना है, बट उससे पहले एक छोटा सा ये टॉपिक है। इंशाअल्लाह उसको हम 15 से 20 मिनट लगाएंगे और उसके बाद जो है वो उसके बाद फिर सेंटेंसेस स्टार्ट करेंगे। तो आज क्या देखेंगे? कनेक्टर्स। कौन बताएगा कौन कौन से कनेक्टर्स हैं? व्हाट इज द कनेक्टर? आप किसको पता है अरबिक में कौन से कनेक्टर्स हम यूज करते हैं? वाह। जी, मोस्ट कॉमनली यूज जो कनेक्टर है वो वाव है। तो वी कैन से फॉर टुडे द कनेक्टर फ्रैगमेंट। अभी तक हमने कितने फ्रैगमेंट्स कर लिए जल्दी से बताएं, कौन बताएगा? मरियम आप बता दीजिए। जी उस्ताजा, कितने फ्रैगमेंट्स किए अभी तक हमने? हमने अभी तक 5 फ्रैगमेंट्स किए हैं। ठीक हर्फ है, ऑफ जल्दी से। जर, हर्फ ऑफ नसब, इदाफा फ्रैगमेंट, मौसूफ सिफा एंड पॉइंटर फ्रैगमेंट। शाबाश, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब वाव के साथ हम पॉइंटर फ्रैगमेंट्स, दूसरे हुरूफ के साथ वाव इज अ हर्फ एंड इट मींस एंड। ये तो सबको पता है। दूसरे हुरूफ के साथ भी पॉइंटर फ्रैगमेंट्स होता है, बट दैट वी विल डू एट द लेटर स्टेज। अभी हम क्या कर रहे हैं? वी विल डू अ पॉइंटर अ कनेक्टर फ्रैगमेंट ओनली विद द वाव। और वाव का क्या मतलब है? वाव मीन एंड। तो अब जो कनेक्टर होता है, इंग्लिश में कैसे कनेक्टर को यूज करते हैं? एंड किन किन चीजों को कनेक्ट कर सकता है? दो मैंने सेंटेंसेस को मिला के मतलब वन सेंटेंस बना टू उससे। क्लॉजेस। शाबाश। सबसे पहले हम ऐसा करते हैं कि इट कैन कनेक्ट टू वर्ड्स लाइक वी से अहमद एंड सलमान। ठीक है, तो दो वर्ड्स को इसने कनेक्ट किया। देन इट कैन कनेक्ट टू फ्रैगमेंट्स। कौन एग्जांपल देगा? फ्रैगमेंट की कौन एग्जांपल देगा? I had food and I went out to play. नहीं, फ्रैगमेंट्स की। लाइक इन द होम एंड इन द स्कूल। ये दो फ्रैगमेंट्स हो गए। ठीक है, पहले ये हमने किसकी एग्जांपल ली है? वर्ड्स की। फिर हमने किसकी एग्जांपल ली है? फ्रैगमेंट्स की। और फिर जैसे कि इब्राहिम ने कहा कि हम किसको कनेक्ट कर सकते हैं? सेंटेंसेस को। तो आई एम अ गर्ल एंड बहुत सारी। तो बेसिकली ये तीन चीजों को कनेक्ट करता है। इसी तरह से ये जो वाव होता है, ये भी जो है वो वर्ड्स को भी कनेक्ट कर सकता है, ये फ्रैगमेंट्स को भी कनेक्ट कर सकता है, और ये जो है वो इसको कनेक्ट कर सकता है, सेंटेंसेस को भी कनेक्ट कर सकता है। जैसे तो इस वक्त हम क्या करेंगे कनेक्टिंग वर्ड्स देखेंगे हम। ठीक है, ओनली कनेक्टिंग द वर्ड। तो जब दो वर्ड्स को कनेक्ट कर रहे होते हैं तो क्या होता है? उसमें सिर्फ एक रूल हमें याद रखना है। व्हाट इज द रूल? के द स्टेटस मस्ट बी द सेम। अभी मैं एग्जांपल देती हूँ, समझ में आ जाएगा। जब हम वर्ड्स को कनेक्ट करते हैं अरबिक में विद द हेल्प ऑफ द वाव, तो हमें सिर्फ एक चीज को माइंड में रखना है, और वो क्या चीज है? द स्टेटस मस्ट बी द सेम। स्टेटस का क्या मतलब है बताइए?
साद अख्तर आप बताइए व्हाट इज द मीनिंग व्हेन आई से स्टेटस मस्ट बी द सेम। रफा नसब एंड जर। शाबाश। अगर रफा है तो रफा होगा, पहला वर्ड रफा है तो दूसरा वर्ड भी रफा होगा, अगर पहला वर्ड नसब है तो दूसरा वर्ड भी नसब होगा, और अगर पहला वर्ड जर है तो दूसरा वर्ड भी जर होगा। ठीक है, अब इसकी एग्जाम्पल कर, और इसके अलावा बाकी किसी चीज को नहीं कर देखना हमने। दिस इज वेरी इजी। तो अगर मुझे रफा में कहना है जैद एंड अहमद, तो कैसे कहेंगे? कौन बताएगा हाउ टू से इन द रफा स्टेटस? ज़ैदु व अहमदु। नहीं, ज़ैदु क्यों, ज़ैदुन। ज़ैदुन व अहमदुन। हाँ, ज़ैदुन व अहमदुन, तो both of them coming in the which status? The rafa status. Wa means the and next word will also be in the same rafa status. अहमदू होगा क्योंकि ये partly flexible है, ठीक है, but doesn't really matter because both of them we can see that they are in the rafa status, ठीक है। अब इसको हम नस्ब status कैसे बना सकते हैं? अगर ज़ैद इज इन द नसब स्टेटस तो अहमद भी क्या हो जाएगा, वो भी नसब स्टेटस में ही होगा। तो हम इसको कैसे बना सकते हैं नसब स्टेटस? By adding the harf of nasab. बिल्कुल, हर्फ ऑफ नसब आप लगा दीजिए, और कौन सा By हर्फ ऑफ adding, नसब? or even by adding ya, I guess. हाँ, उसको छोड़ दीजिए, हर्फ ऑफ नसब ले लीजिए, दैट इज गोइंग टू बी इजियर। हर्फ ऑफ Okay. नसब की एग्जांपल ले लेते हैं। तो अब अगर हमें इसको करना है, इवन अगर हर्फ ऑफ नसब ना भी हो, लेकिन इट इज गुड के इसके साथ हम प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि हमने हर्फ ऑफ नसब कर दिया, तो हमने इन्ना लगा दिया। अब इन्ना इन्ना कसरा है, इन्ना ने क्या करेगा, इन दोनों को नसब दे देगा। इन्ना इन्ना से क्या हो जाएगा, कौन बताएगा? इन्ना Inna zaidan wa ahmada. नहीं, सही, बिल्कुल सही। इन्ना ज़ैदन एंड वह, ऐसा करते हैं नाम को चेंज कर लेते हैं क्योंकि वो पार्टली फ्लेक्सिबल है, तो हम हामिद। उस्ताजा अगर हम इन्ना नहीं लगाएं, सिर्फ हम ज़ैदन व अहमदन कर दें, तो हाँ, ऐसा हम अभी के लिए सकते हैं, बट ये एक बेटर एग्जांपल है कि नसब में आने का कोई रीजन होगा, विदाउट अ रीजन तो नसब नहीं आ सकता ना। देयर हैज टू बी एन एजेंट। इस इन्ना को एक्चुअली हम जनरलाइज करें तो हम कहेंगे कि ये एक एजेंट होता है जो कि किसी चीज को रफा देता है, या किसी चीज को नसब देता है या जर देता है। और अगर कोई एजेंट हमें नजर नहीं आएगा तो फिर इट हैज टू बी इन द रफा स्टेटस, ठीक है। तो अभी के लिए हम कह सकते उस्ताजा हैं एक और ज़ैदन व क्वेश्चन है। हामिदन। जी, अब पहले वाले में ज़ैदुन है और वह अहमदू है, तो क्या ये क्योंकि इसमें भी पार्टली अहमदुन? फ्लेक्सिबल है ना। नहीं, ज़ैदुन, अच्छा हुआ कि ये एग्जांपल हमने कर ली। देखिए, आपने देखा ज़ैद इज इन द रफा स्टेटस एंड अहमद इज आल्सो इन द रफा स्टेटस। दिस इज फुली फ्लेक्सिबल, इट इज टेकिंग अ तनवीन, एंड दिस इज पार्टली फ्लेक्सिबल, सो इट इज टेकिंग अ सिंगल दम्मा, ठीक है। इस वजह से ऐसा हुआ है। अभी के लिए अगर कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है तो उसको हामिद ही कर लेते हैं, बट वी जस्ट हैव टू सी द स्टेटस। तो अहमदू भी हमें नजर आ रहा है कि कौन सा स्टेटस है। सिस्टर माहिरा आप बताइए, अहमदू भी जी जो है वो कौन सा स्टेटस था? रफा स्टेटस ही था ना, तो हमें रफा जी, ही तो दोनों देखना रफा है। थे। जी, वो दोनों रफा है, बिल्कुल। मगर हाउ कम कि हम्म, एक में एक को मतलब एक को हमने दो पेश रखा और एक को सिंगल पेश, वो चीज मुझे समझ नहीं क्योंकि आई उस्ताद। वो पार्टली फ्लेक्सिबल था ना अहमदू। जैद इज फुली फ्लेक्सिबल, टेक्स द तनवीन। तो और अहमद जो क्या था, वो पार्टली फ्लेक्सिबल था। हमने कहा था ना कि सम नेम्स आर पार्टली फ्लेक्सिबल, दे डोंट टेक अ तनवीन। याद आया आपको? अच्छा, तो जी जी, तो ये उन नामों में से था। मुझे जी ये जी, नाम ये यानी उन, मूसा वगैरह को हमने डिस्कस किया था। आई कुडंट हाँ रिकॉल दिस नेम। ठीक है जी, हाँ जी,
तो ये वही है, अहमद इज अ नेम विच इज पार्टली फ्लेक्सिबल। चले, और इसी तरह से क्या तीसरी एग्जांपल कौन देगा? लाम हर्फ ऑफ जर से ले लेते हैं। अब अगर हम ली लगा रहे हैं, ली मीन्स फॉर जैद एंड हामिद, कैसे कहेंगे? ली ज़ैदिन व हामिदिन। जी, ली ज़ैदिन व हामिदिन। ठीक है, अब ये उसमें आ जाएगा, हालत जर में आ जाएगा, इन द जर स्टेटस आ जाएगा। ये क्या सबको बात समझ में आ गई? जी उस्ताद। नहीं, मुझे नहीं समझ आई। हाँ, मैं दोबारा इसलिए कह रही हूँ, वहाँ मीटिंग। अच्छा, जो कनेक्टर हमने कहा कि कनेक्टर वर्ड कौन सा है? कनेक्टर वर्ड वी आर यूजिंग इज द वाव। वाव का मतलब क्या होता है? एंड होता है। अब इसके लिए हमें सिर्फ एक चीज को इन माइंड रखना है, वो क्या है? द कनेक्टर वर्ड व्हेन इट कनेक्ट्स टू वर्ड्स इन अरबिक, so you just have to remember one rule, and what is the rule? That the status of the two words being connected should be the same, कि अगर पहला वर्ड रफा में है तो दूसरा वर्ड भी रफा में होगा, अगर पहला वर्ड नसब में है तो दूसरा वर्ड भी नसब में होगा, और अगर पहला वर्ड जर में है तो दूसरा वर्ड भी जर में होगा। तो वाव का क्या रोल होता है? इट गिव्स द सेम स्टेटस टू टू वर्ड्स बीइंग कनेक्टेड। अभी हम सिर्फ वर्ड्स को कनेक्ट करने की बात कर रहे हैं, और टू वर्ड्स को वाव से कनेक्ट करके और हम क्या बना रहे हैं? वी आर मेकिंग अ कनेक्टर फ्रैगमेंट। समझ आया? जी उस्ताद, लेकिन ये जो लीज़ैदिन है, इसमें हम कोई और हर्फ ऑफ जर नहीं लगा सकते, जैसे मिन फॉर कोई भी लगा, एग्जांपल? हाँ, मिन ज़ैदिन भी कर सकते हैं, फ्रॉम ज़ैद एंड फ्रॉम हामिद, जस्ट एन एग्जांपल है वो। ओके, चलें। जी जी बेटा। हर्फ ऑफ जर में तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप नहीं हो सकता, तो फिर ली ज़ैदिन व ली हामिदिन नहीं आना चाहिए? नो, अब इसमें लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप नहीं है, इसको हम क्या, अच्छा अभी इसके हम टेक्निकल नेम देख लेते हैं, मुझे लग रहा था थोड़ा डिफिकल्ट है इसलिए नहीं बताया। तो ली ने अपना मजरूर किसको बनाया? जैद को बनाया, ठीक है, और वाव ने जो है वो हामिद को क्या दिया? जर दिया। तो ली का जो एक्शन हुआ वो मजरूर हुआ, जो बना वो क्या बना? जैद बना। तो ली और जैद के बीच में तो कोई डिस्टेंस नहीं है, isn't it? They both are right next to each other. अब हामिदिन को कैसे मिला जर? तो वाव बीच में आ गया, और वाव ने क्या किया कि जो स्टैट पहले वाले वर्ड का था वही स्टेटस हामिद को दे दिया। तो इस एग्जांपल में पहले वाले वर्ड का क्या था? ज़ैदिन, इट वाज इन द जर स्टेटस, सो सिमिलरली हामिदिन इज आल्सो इन द जर स्टेटस, so there is no long distance relation. Okay, मुंतहा समझ आ गया आपको? तो इसमें दो हर्फ ऑफ जर फ्रैगमेंट्स हो गए। नहीं, दो हर्फ ऑफ जर फ्रैगमेंट्स नहीं हुए ना, एक ही तो है। अगर दो हर्फ ऑफ जर फ्रैगमेंट होता तो जैसे उन्होंने एग्जांपल दी ली ज़ैदिन वली हामिदिन होता। अभी हम वो नहीं कर रहे, दो फ्रैगमेंट्स को कनेक्ट करना अभी नहीं बताऊंगी क्योंकि वो डिफिकल्ट हो जाएगा। हम फ्रैगमेंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं बट वी लर्न इट लेटर, ठीक है। अभी हम क्या कहेंगे, यहाँ पर हम दो फ्रैगमेंट्स को देखते हैं। फर्स्ट फ्रैगमेंट है हर्फ ऑफ जर, और सेकंड फ्रैगमेंट कौन सा है? कनेक्टर फ्रैगमेंट है। ली और ज़ैदिन, these two will make the jar majroor fragment. जी उस्ताद, Zaidin जो आपने wa वाव, Hamidin will make the connector fragment. जो आपने कहा कि वाव हामिदिन को मजरूर बनाएगा, तो वो जो बात काफ लाम वाव मिन था, तो वो वाला वाव जो है, ये वाव क्या वो हर्फ ऑफ जर वाला वाव है या ये कनेक्टर वाला वाव है? ये कनेक्टर वाला वाव है क्योंकि हम कह रहे हैं ये एंड के मीनिंग में आ रहा है, ठीक है, करेक्ट। तो ओथ फिर के हाउ मीनिंग कैन में इट नहीं मेक आ रहा। हामिदिन मजरूर? अगर ये हामिदिन को मजरूर बना रहे तो फिर वो मुझे लग रहा था कि, यहाँ से इसलिए मैं कह देखें, रही थी कि ये नहीं यहाँ से देखें, इसने क्या करना है, जो पीछे वाले वर्ड का स्टेटस है वो अगले वर्ड को देना है। पीछे यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल में रफा वाज the status of the previous word Zaidun. So the wow has given the same status to Hamid also. Has given it the Rafa status. तीनों examples को देखें ना। फिर यहाँ पे क्या था? जी वाव ठीक ने है। पीछे देखा और जैदन का क्या स्टेटस था? नसब स्टेटस था। तो इस वाव ने सेम पीछे वाला स्टेटस आगे दे दिया, जैदन व हामिदन,
ठीक है। अब यहाँ पर भी वो अपना वही रोल प्ले कर रहा है, टेकिंग द स्टेटस ऑफ द प्रीवियस वर्ड एंड गिविंग इट टू द नेक्स्ट वर्ड। तो यहाँ पर क्या था, जर था, सो ज़ैदिन का जर स्टेटस इसने हामिदिन को भी दे दिया। सो दिस इज द कनेक्टर, एंड कनेक्टर का रोल जल्दी से कौन बताएगा क्या है रोल ऑफ द कनेक्टर? It gives the status of the previous word to the next word. जी, अब आपको समझ में आ गया, अल्हम्दुलिल्लाह सबको जी, समझ में आया। द ठीक है। रोल ऑफ द उस्ताज़ा बस कनेक्टर एक और वर्ड क्वेश्चन है। is to give, एक मिनट मैं रिपीट कर दूं ताकि सबको समझ में आ जाए, to give the status of the previous words to the next word, पिछले वाले वर्ड का स्टेटस अगले वाले वर्ड को दे देता है, बस ये इसका काम है। जी अब आप पूछें। जी उस्ताज़ा बस मैं यही पूछना चाह रही हूँ, मीन जस्ट टू मेक इट सिंपल, अगर हम ये हर्फ ऑफ नसब और हर्फ ऑफ जर ना लगा दें तो फिर तो दिस इज एब्सोल्युटली क्रिस्टल क्लियर, क्योंकि ज़ैदिन व हामिदिन, ज़ैदन व हामिदन, मगर जब यहाँ पे ये चीज आ रही है ना, दिस इज व्हाट इज मेकिंग इट स्लाइटली कंफ्यूजिंग फॉर ऑल ऑफ अस आई थिंक। हर्फ ऑफ नसब और हर्फ ऑफ जर की जरूरत तो मेरे ख्याल में है ही नहीं, जब अगर हम ज़ैदन व हामिदन है या ज़ैदिन व हामिदिन है, ये मैं पूछना चाह रही हूँ। हाँ, तो लेकिन बस ये बताने के लिए कि ये ज़ैदन का नसब किधर से आया, इसका नसब यहाँ से आया ना, इन्ना से आया। जी, मगर उस्ताज़ा अगर इन्ना अगर हम नहीं रखें तो ज़ैदन बिकॉज ऑफ दो जबर वो तो वैसे भी वही स्टेटस होगा, ये मैं पूछ रही थी आपसे। इवन इफ यू रिमूव इन्ना तो ज़ैदन तो फिर भी नसब ही है ना। जी जी मैं अब हटा देती हूँ। तो ये दोनों, जी जी अब तो दिस इज लाइक एब्सोल्युटली क्रिस्टल क्लियर। ठीक है, इसको मैं हटा देती हूँ अभी के लिए, बट देन later on we have to learn why it is coming here. जी वो वाली बात भी आपकी वजह से समझ में आ गई, जज़ाकल्लाह। अच्छा, अब एक और एग्जांपल देख लेते हैं। हमें क्या देखना है कि सिर्फ जो है वो स्टेटस, इसको ये अपना स्टेटस जो है वो आगे करेगा इन वाव जो है। अब अगर मुझे आप लोग जल्दी से एग्जांपल दे दें। अच्छा, एक से ज्यादा वर्ड्स को भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। अब अगर हमें कहना है, लेट अस टेक एन एग्जांपल मेल एंड अ फीमेल, क्या हो सकता है अगर हम कहें ज़ैदन, और ये रफ़ा एग्जांपल ले लेते हैं, ज़ैदुन ही कहते हैं हम, तो इट इज द रफ़ा स्टेटस एंड किसी लड़की का नाम हम यहाँ पे लगा लेते हैं, वह हामिदतुन कर लेते या आबिदतुन कह देते हैं। तो अब इसमें क्या डिफरेंस है इस एग्जांपल में और दूसरी एग्जांपल में? गोल्ता हमने ऐड किया बिकॉज ऑफ फीमेल। जी, बट डिफरेंस इसके अलावा आपको कुछ नजर आ रहा है? फीमेल नेम पार्शली फ्लेक्सिबल होता है। नहीं नहीं, ये चीज नहीं है, ये चीज हम आपने वाव के ऊपर फतहा नहीं लगाया। आपकी आवाज नहीं आ रही। आपका मैस्कुलिन और नेक्स्ट वर्ड आपका फेमिनिन, तो मैस्कुलिन और फेमिनिन को भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इज दिस क्लियर? जी उस्ताजा। ठीक है कि उस्ताजा बीच में बहुत देर आपकी आवाज नहीं आ रही थी। अच्छा, हाँ, इंटरनेट का इशू होगा। मैं दोबारा एक्सप्लेन कर देती हूँ। दिस एग्जांपल ज़ैदुन व आबिदतुन, इसमें क्या एक्सप्लेन करना है? इसमें आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन दैट the masculine, the previous word can be masculine and the next word can be feminine, so gender का सेम होना जरूरी नहीं है। क्लियर? जी उस्ताद। जी उस्ताजा। ठीक है, अब जी एक सर। और एग्जांपल दे रही हूँ। अगेन विद ज़ैद एंड अनदर थिंग इज गोइंग टू हैपन इन दिस एग्जांपल। आइडेंटिफाई करें ज़ैदुन, so what is happening here? वह ज़ैदुन व रिजालुन, First word is proper and second is common. बिल्कुल सही। एक बात की हो सिंगुलर गई, एंड प्लूरल।
शाबाश, Singular and अल्हम्दुलिल्लाह, राइट। तो यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह देखें, एक तो ये हो गया कि यहाँ पर आपका जो है वो ज़ैद वाज प्रॉपर एंड रिजाल इज कॉमन, तो प्रॉपर और कॉमन को कनेक्ट करना पॉसिबल है। सिमिलरली ज़ैद वाज सिंगुलर एंड रिजाल इज प्लूरल, तो सिंगुलर और प्लूरल को भी कनेक्ट करना पॉसिबल है। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन दैट ओनली वी हैव टू कीप इन माइंड कि पिछले वर्ड और नेक्स्ट वर्ड का क्या सिर्फ स्टेटस ही सेम होना चाहिए, बस दैट इज वन थिंग वी हैव टू कीप इन माइंड। और डिफरेंट तरह के वर्ड्स को डिफरेंट मैस्कुलिन फेमिनिन जेंडर लाइक डिफरेंट हो तो उसको कनेक्ट कर सकते हैं, अगर टाइप डिफरेंट हो तो उसको कनेक्ट कर सकते हैं, और अगर सिंगुलर पेयर और प्लूरल इसमें डिफरेंस हो तो फिर भी हम उन वर्ड्स को कनेक्ट कर सकते हैं। दैट इज व्हाट इट इज। ठीक है, उस्ताद रिजाल का क्या मतलब होता है? मैन, मैन, रजुल मैन एंड रिजाल मैन। इसकी एग्जांपल यहाँ से देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने एक एग्जांपल दी है, अल्लाहु व रसूलु, सो बोथ ऑफ देम आर इन व्हाट, बोथ ऑफ देम आर इन द, कौन सा स्टेटस है दोनों का? रफा। रफा स्टेटस। ठीक है, इनकी टेक्निकल वर्डिंग बहुत डिफिकल्ट है, अगर किसी को याद करनी है तो कर ले, बहुत अच्छी बात है। द फर्स्ट वर्ड जो है हम अच्छा अल्लाह से मैंने नहीं बताया, वाव को तो हर्फ अतफ कहेंगे, अतफ मींस कनेक्टेड। ठीक है, और फर्स्ट वर्ड को कहते हैं मातूफ अलैहि, और रसूल को कहेंगे मातूफ। बट इसको याद करने की जरूरत नहीं, ये बहुत मुश्किल है, बस सिर्फ ये याद रखने फॉर द टाइम बिंग, आई फील फॉर नाउ जस्ट रिमेंबर दैट वाव, इस चीज को नीचे जो रसूलु मातूफुन अला लफ्ज़िल जलाला, इसको छोड़े, सिर्फ ये याद रख लीजिए कि वाव को हम क्या कहेंगे, इसको हम हर्फ अतफ कहेंगे। दैट्स इट फॉर नाउ। ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट एग्जांपल देख लेते हैं। अच्छा, ये वाली एग्जांपल है, एक दफा हमें मुंतहा ने भी शेयर की थी जब हम हर्फ ऑफ नसब कर रहे थे, इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाती वल मुमिनीना वल मुमिनाती वल क़ानितीना वल क़ानिताती वस्सादिकीना वस्सादिक़ाती वस्साबिरीना वस्साबिराती वल ख़ाशिईना वल ख़ाशियाती वल मुतसद्दिक़ीना वल मुतसद्दिक़ाती वस्साइमीना वस्साइमात। तो इसमें इन्ना ने क्या किया, अच्छा इन्ना ने क्या किया कि इन्ना ने मुस्लिमीना को नसब दे दिया, बट वी जस्ट डोंट, इवन अगर आप जैसे सिस्टम माहिरा को थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा है तो इसको छोड़ दें, बस ये देख लें कि वाव से पहले वाला वर्ड क्या था, नसब था ना। सो अब जितने भी वाव आ रहे हैं उन वाव ने क्या किया, पीछे वाले नसब को अगले वर्ड को वो देते गए। अब हर वर्ड क्या हमें नसब स्टेटस में लग रहा है, ये हम चेक कर लेते हैं। ये मुस्लिमीना है, तो ये ईना एंडिंग थी ना, तो ईना एंडिंग नसब भी हो सकती है और ईना एंडिंग जर भी हो सकती है। अब यहाँ पर ये नसब है या जर हमें कैसे पता चलेगा? इन्ना की वजह से, हर्फ ऑफ नसब की वजह से। ठीक है, हर्फ ऑफ नसब की वजह से, तो वील से दिस इज इन द नसब स्टेटस। अब नेक्स्ट जो है थ्रू आउट, जितने भी वाव आते जाएंगे वो थ्रू आउट सबको नसब देते जाएंगे। मुस्लिमात, अल मुस्लिमात, ये भी रफस सॉरी नसब और जर दोनों में हो सकता है, लेकिन अगेन यहाँ पे क्योंकि हम इसको आइडेंटिफाई कर चुके थे कि ये नसब स्टेटस है, तो अब ये भी अल मुस्लिमात भी नसब स्टेटस होगा। ठीक है, हम ये नहीं कहेंगे कि नसब और जर, वी हैव टू बी क्लियर अबाउट इट बिकॉज वी नो कि पीछे नसब था तो अब आगे भी नसब होगा। अगेन अल मुमिनीना इज इन द नसब स्टेटस, अल मुमिनात इन द नसब स्टेटस, अल क़ानितीना ईना एंडिंग इन द नसब स्टेटस। अच्छा, अल मुमिनात, आतिन एंडिंग, किसी को उस दिन शायद साद अख्तर को ये प्रॉब्लम हो रही थी, उन्होंने मुझसे पूछा था, साद अच्छी तरह से सुन ले कि आतिन जो है वो नसब भी हो सकता है और आतिन जर भी हो सकता है। ठीक है, जब हमने एंडिंग कॉम्बिनेशन किए थे। अच्छा, फिर क़ानितीना वल क़ानिताती, all of them are in the nasab status। आप इसको अच्छी तरह से देख लें, if there is a question you can ask। So at times there is just going to be one wow जो two words को connect कर रहा होगा, and at times there is going to be multiple vows connecting so many words। like यहाँ पर कितने words connect हो रहे हैं?
हाउ मेनी वर्ड्स आर 16 कनेक्टिंग? 16 वर्ड्स जी। बाकी लोगों को आज क्या हो गया? वाई इज इट कि कोई भी आज आंसर नहीं कर रहा? अच्छा ठीक है, मैं अब नेम कॉल आउट करना शुरू करती हूँ। जरा मैं देख लूँ कि आज ओके सभी नजर आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अहमद है आज हमारे साथ? यस उस्ताजा। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है हेलो उस्ताजा। जी उस्ताद। ठीक है बेटा। और अच्छा रिहाब ने कहा था उनके एग्जाम में, बस रिहाब नहीं है और आमना नहीं है और सबसे मसीहा नहीं। उस्ताजा जी जी। उस्ताजा प्लीज मुझे 2 मिनट एक्सक्यूज करें, मुझे बस दादा को खाना देना है। अच्छा बेटा जी जी जी। अच्छा अब यहाँ पर देखते हैं अबू मुहम्मदिन व महमूदिन व अहमदा व फातिमाता व मूसा व जकरिया। अब यहाँ पर क्या हो रहा है? अबू मोहम्मदिन। फर्स्ट चीज हम देखते हैं अबू मोहम्मदिन, इन दोनों वर्ड में कनेक्शन क्या है? जी अबू मुहम्मदिन, डू वी सी एनी कनेक्शन बिटवीन अबू एंड मुहम्मदिन? इदाफा। उस्ताजा वाओ, क्योंकि अब जो है फादर है, फादर नहीं, नहीं फादर नहीं ऑफ नहीं नहीं, मोहम्मद। ये अफाल खमसा है, द 5 स्पेशल इस्म जो हमने किए थे ना। अबू, अबुन जब मुदाफ बन के आता है तो वाव लेता है, तो ये इराफा स्टेटस में है, इसकी वजह से ये अबू इज द मुदाफ एंड मुहम्मदिन इज द मुदाफ इलैहि, सो बोथ ऑफ देम हैज द कनेक्शन इदाफा फ्रैगमेंट। जो 5 हमने स्पेशल इस्म्स किए थे उसमें से क्या था? एक अबुन था, नॉर्मल अबुन होता है, जब वो मुदाफ बन के आता है तो इन द रफा स्टेटस इट विल टेक अ वाव, तो ये अबू बन जाएगा। अगर नसब स्टेटस होगा तो अबा बन जाएगा, और अगर जर स्टेटस होगा तो अबी बन जाएगा। याद आया आपको? जी जी उस्ताद। उस्ताजा। तो इसी तरह से अबू मुहम्मद द फादर ऑफ मुहम्मद। अब कनेक्शन देखिए कि क्या अब वाव ने क्या किया, यहाँ पर जर था तो आगे महमूदिन को भी जर दे दिया। ठीक है, this is simple, we can see that both of them have taken the kasra and kasra is always for jar. अब यहाँ पर क्या हो रहा है? महमूदिन व अहमदा, अहमदा का क्या स्टेटस है? नसब। नसब स्टेटस है। अच्छा, एवरीवन एग्रीज कि ये नसब स्टेटस है? No, Ustaza. ये partly flexible है तो it will be appear the same, जी but अल्हम्दुलिल्लाह, it is jar. अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी गुड सिस्टर आशा। कि अभी हमने किया था, मैंने जब आपको एग्जांपल दी थी कि अहमदू अहमदा, और जर स्टेटस में भी अहमदा होगा। पार्टली फ्लेक्सिबल वर्ड, डू नॉट टेक अ कसरा एंड डू नॉट टेक अ तनवीन। तो अब ये नसब भी हो सकता है और ये जर भी हो सकता है, मगर ये नसब ही होगा। क्यों नसब होगा? क्योंकि पीछे हमने देखा कि ये नसब है तो फिर आगे भी नसब होगा। Ustaza, इस jar. हाँ सॉरी, अस्तगफिरुल्लाह, पीछे जो है वो लेट मी रिपीट, पीछे क्योंकि जर है तो इसीलिए यहाँ पर भी जर होगा। बोथ ऑफ देम आर इन द जर स्टेटस। अच्छा, इसी तरह से फातिमाता है, फातिमाता अगेन इज व्हाट? Partly flexible. ठीक है, Non-flexible. पार्टली That will also be फ्लेक्सिबल। majroor. जी, ये भी जो है वो मजरूर हो जाएगा, क्योंकि पीछे हमने अहमदा को हमने आइडेंटिफाई किया इन द जर स्टेटस, तो फातिमा ता भी जर स्टेटस में हो जाएगा। अब मूसा क्या है? Non-flexible. नॉन फ्लेक्सिबल है। ठीक है, ये रफा भी हो सकता है, ये नसब भी हो सकता है, ये जर भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर ये क्या बनेगा? Jar. जर बनेगा, क्योंकि पीछे से वाव ने इसको जर दे दिया। और इसी तरह से जरिया भी क्या है? इट इज Non-flexible. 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 आपकी आवाज नहीं आ रही। कोई चैट में लिख दे, उस्ताजा आपकी आवाज नहीं आ रही।
उस्ताजा ने लीव कर लिया।